हेलो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे कफ निकालने वाली टेबलेट का जिसका नाम है एलेक्स, जिसके अंदर डेक्सोमेथासोन होता है। 5 mg रहता है। इससे अगर किसी को खांसी आ रही है और गले में खराश हो रही है, जब वो ख़त्म हो जाती है, कफ निकल जाता है। बहुत ही बेहतरीन टेबलेट है। जिंजर लेमन फ्लेवर में आती है। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो 129 रुपये 10 टेबलेट्स का रहता है, जो मार्केट में आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। अगर किसी को सूखी खांसी हो रही है, कफ गले में खराश हो रही है, कफ जम रहा है, तो उसके लिए आप ले सकते हैं। इसको आधा गिलास पानी में घोल के फिर आप ले सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन टेबलेट है। मार्केट में आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी।